हांडी में चाय। इस गैस पे हांडी रख दी है हमने। 1 कप दूध ले लिया मैंने, इसको डाल लूंगी दूध को। देखिए कप इसमें 1-1.5 गिलास दूध आता है। हम चार लोगों के लिए चाय बना रहे हैं। 1 गिलास पानी ले लिया है। 1 नॉर्मल गिलास पानी ले लिया है इसमें मैंने। अब इसमें चीनी डाल देंगे। आप जितनी मीठी चाय पीते हैं अपने हिसाब से चीनी डाल लीजिए। मैंने 5 चम्मच चीनी डाली है इसमें। 1.5 चम्मच चाय पत्ती है ये, इसको डाल लेंगे। देखिए अब इसमें बॉयल आने देंगे। देखिए थोड़ा सा अदरक ले लिया है मैंने और इसको छील लिया है, धो लिया है, इसको कूट लेंगे। देखिए चाय खौल गई है, ये देखिए। और खौलने के बाद ही अदरक डालना है, नहीं तो दूध फट जाता है। जब आपकी चाय अच्छी तरह खौल जाए, बॉयल आ जाए उसमें, तब अदरक डालिएगा। देखिए इसमें डालने के लिए 2 मैंने इलायची ले ली है सफ़ेद वाली, और 2 लौंग, 2 काली मिर्च। देखिए यहाँ लौंग कूट लिया है मैंने, लौंग काली मिर्च दोनों, और इलायची का मुंह खोल लिया है। ये देखिए ऐसे खोल लेंगे। अब इसको डाल देंगे चाय में। देखिए अब इसमें अजवाइन डालेंगे। 1 चम्मच, छोटी वाली चम्मच है मसाले वाली। इसको डालने से क्या है, सर्दी खांसी ठीक हो जाती है। इसको डाल देंगे इसमें और अच्छी तरह मिला देंगे। अब इस चाय को 10 मिनट तक खौलने देंगे, गैस को स्लो करके। देखिए चाय बन गई है। 10 मिनट पका लिया अच्छी तरह, गाढ़ी गाढ़ी चाय हो गई है। देखिए चलिए सर्व करते हैं। देखिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। टाटा बाय, नमस्ते।